أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے چاندنی میں ڈوبے ہوئے دو جہاں کون جلوہ نما آج کی رات ہے عرش پر دھوم ہے فرش پر دھوم ہے ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے پھر یہ آئے گی شب کس کو معلوم ہے ہم پہ لطف خدا آج کی رات ہے مومنوں آج گنج سخا لوٹ لو لوٹ لو اے مریضوں شفا لوٹ لو آسیوں رحمت مصطفیٰ لوٹ لو باب رحمت کھلا ہوا آج کی رات ہے ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے خود محمد ہیں تشریف لائے ہوئے کس قدر جاں فضا آج کی رات ہے مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو مانگ لو مانگ لو چشم تر مانگ لو درد دل اور حسن نظر مانگ لو پیارے آقا کی نگری میں گھر مانگ لو مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے اس طرف نور ہے اس طرف نور ہے سارا عالم مسرت سے معمور ہے جس کو دیکھو وہ مسرور ہے مہک اٹھی فضا آج کی رات ہے وقت لائے خدا سب مدینے چلیں وقت لائے خدا سب مدینے چلیں لوٹنے رحمتوں کے خزینے چلیں سب کی منزل سب کے منزل کے جانب سفینے چلیں میری سائم دعا آج کی رات ہے کس قدر بابرکت رات ہے آج جو گلے نہیں لگتے وہ بھی آج گلے لگ رہے ہیں ایک دوسرے سے ملاقات کر رہے ہیں کبھی کسی کو میسج نہیں کیا آج اس کو میسج کر رہے ہیں معافی کے طلبگار ہیں گھروں میں نیاز ہو رہی ہے جو عورتیں نماز نہیں پڑھتی وہ بھی آج مصلی بچھا کر جو ہے وہ بھی نماز پڑھ رہی ہیں اور نوافل کا اہتمام کر رہے ہیں جو فجر کی نماز نہیں پڑھ سکتے مجبوری کی وجہ سے سستی کی وجہ سے وہ بھی آج رات مسجدوں میں آتے ہیں قبرستان جاتے ہیں کیونکہ ہر مسلمان جانتا ہے آج کی رات شب برات ہے مغفرت کی رات ہے اور ہم مسلمان کیوں مناتے ہیں شب برات اس لیے مناتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا اہتمام فرمایا ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام 15ویں رات کو خود قبرستان تشریف لے جاتے تھے تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے یوں تو ہر رات مغفرت کی رات ہے لیکن ہم مسلمان شب برات اس لیے مناتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی فضیلت بیان فرمائی اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان جب شعبان کی 15ویں رات آئے فقوموا لیلہا اس کی رات میں جاگا کرو وصوموا یومہا اس کے دن میں روزہ رکھا کرو تو یہ وہ رات ہے کہ جس کے جاگنے کا پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم دیا ہے اب ہر رات تو ہم جاگ نہیں سکتے تو اس رات کو اس اپرچونٹی کو ہم کیوں ضائع کریں تو آپ کے ذہن میں کبھی یہ وسوسہ نہ آئے کہ ہر رات بڑی رات ہوتی ہے جس رات کی قدر کر لیں اور یہ کیوں آپ بیٹھتے ہیں جمع ہوتے ہیں یہ ہر رات بڑی رات ہوتی ہے لیکن یہ خوش نصیب ہوتے ہیں جو ہر رات جاگتے ہیں اور ہر رات بڑی رات نہیں ہے ہر دن بڑا دن نہیں ہے ہمارے دین میں بے شمار کتابیں ہیں لیکن قرآن تمام کتابوں کی سردار ہے قرآن پاک میں بے شمار آیتیں ہیں پورا قرآن فضیلت والا ہے لیکن آیت الکرسی تمام آیتوں کی سردار ہے اس طرح بے شمار راتیں ہیں سال میں 365 راتیں ہیں یا 360 راتیں ہیں یا اس سے بھی کم ہے چاند کا کم و بیش آگے پیچھے ہو لیکن سب سے جو فضیلت والی رات ہے وہ شب قدر ہے یا وہ رات ہے کہ جن کے صدقے ہمیں تمام راتیں ملی ہیں شب برات ہے ان راتوں میں دعائیں قبول ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس رات جمع فرمایا پیارا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک میں آتا ہے کہ پوری رات اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا سے فرشتے جو ہے محفلوں میں تشریف لاتے ہیں علام مستغفرن ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کر لی جائے تو کس قدر یہ جو ہے یہ پیاری رات ہے آپ کو حیرانگی ہوگی میں آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کروں 2 سال اپنے کیریئر کے شروع میں ہمارے استادوں نے کہا آپ جیل میں جا کے قیدیوں کو تربیت کریں تو عالم دین بن کے مسجدوں میں ظاہر ہے جگہ نہیں تھی لمیٹڈ جگہ تھی
दो साल मैंने जेल के अंदर जाकर अपने घर से मैं जाता था, जुम्मे के दिन जेल के अंदर जाके मैं जुम्मे की तकरीर करता था और कैदियों को लेक्चर देता था और शबे बरात में उनके यहां भी महफिल होती थी। तो मैंने देखा कि बड़े बड़े कातिल, बड़े बड़े जो करप्ट किस्म के, जिनको सजाएं थी और जो अगले हफ्ते उनको फांसी की सजा होनी थी, शबे बरात की रात में सारे ही जो है, चाहे जितना बड़ा ही कातिल क्यों ना हो, जितना बड़ा ही मुजरिम क्यों ना हो, शबे बरात की रात में सारे ही धारे मार मार के रोते थे। और एक से एक उनमें हर एक की अलग दास्तान थी। कोई ये कहेगा कि मुझ पर गलत केस हुआ, लेकिन बहरहाल जब शबे बरात की रात आती थी तो मेरी जिंदगी का अजीब, मेरी उम्र 24 साल 25 साल और एक अलग दुनिया है। अजान देने वाला वो भी किसी केस में फंसा है, जुम्मे के बाद सलात व सलाम पढ़ने वाला वो भी किसी केस में फंसा है, और जब शबे बरात आए तो सब रो रोकर दुआ मांगेंगे, अल्लाह ताला हमसे गलती हो गई। उनको पता था सजा तो होनी है, लेकिन सब एक ही दुआ मांगते थे, अल्लाह ताला शबे बरात है, तौबा की रात है, हम गुनाहगार सही जैसे भी सही, लेकिन आज की रात तो मगफिरत की रात है, हमारी बख्शिश और मगफिरत फरमा दे। वो पूरी रात अपने बैरिक को छोड़कर, इसमें ए क्लास वाले भी थे, बी क्लास वाले भी थे, लेकिन सब छोड़ छाड़ कर, किसी को सहूलत ही मिली थी, लेकिन शबे बरात में सारे ही मस्जिदों में आकर वो जानते थे कि आज तौबा की रात है, हम चाहे नमाज पढ़े ना पढ़े, लेकिन आज की रात तौबा मांगने की रात है। दिस इज द नाइट टू सीक फॉरगिवनेस फ्रॉम ऑलमाइटी अल्लाह। आज की रात अगर नहीं मांगेंगे तो फिर पूरा साल हमें खलिश रहेगी कि हमने शबे बरात की रात जाया कर दी। तो शबे बरात ऐसी रात है कि दुनिया भर के मुसलमान इस रात में तौबा करते हैं, इस्तगफार करते हैं, क्योंकि प्यारे आका अलैहिस्सलाम की हदीस पाक है, अला मिन मुस्तगफिरिन ली फअग्फिरहू, है कोई इस्तगफार करने वाला कि उसको मैं बख्श दूं, अला मिन मुस्तरज़िकिन अला मुस्तरज़िकुन फअर्ज़ुकहू, है कोई रिज़्क का तलबगार के मुंह से रोजी अता कर दूं, अला मुबतलन फअवाफियहू, इज देयर एनीवन इन ग्रीफ इन डिस्ट्रेस सो आई मे रिलीफ हिम, है कोई परेशान हाल मुसीबत ज़दा तो आज की रात में उसे आफियत अता कर दूं, अला कजा व कजा, हुजूर फरमाते हैं इसी तरह ऐलान होता रहता है, होता रहता है, हत्ता यतलुअल फजर, यहां तक के फजर का वक्त शुरू हो जाता है, फजर की अजानें शुरू हो जाती हैं। तो किस कदर ये हमारे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आज की रात आदमी दुआ मांगे। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, एक बुजुर्ग ने अपनी किताब में लिखा, गालिबन हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, या आपके किसी खलीफा या शागिर्द ने इस बात को गुनियतुत तालिबीन में जिक्र किया कि ये रात जब आती है लोग बातों में लगे होते हैं और उनको ये नहीं पता होता कि आज की रात लिखा जा चुका है, इस साल इसकी मौत वाकई हो जानी है। लोग कारोबार में मसरूफ होते हैं, हंस रहे होते हैं, उनको नहीं पता होता कि ये साल हमारी जिंदगी का आखिरी साल है। तो आज की रात अजीजाने ग्रामी हमें जाया नहीं करनी है। इस रात में आज हम ये गुफ्तगु मुख्तसर करते हैं कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम इस रात को कब्रस्तान तशरीफ ले गए। कब्रस्तान जाने से क्या होता है, कब्र का अजाब क्या है, आदमी कब्र जाए तो किस नियत के साथ जाए, जिंदगी के हर मौके पर आदमी जब भी दुआ मांगे अपनी कब्र की जिंदगी को याद रखे। ये हम में से हर शख्स को चाहे जैसा भी हो कब्र में तो जाना ही है। तो आज की रात हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, फकत तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतन, एक रात प्यारे आका अलैहिस्सलाम को मैंने बिस्तर पर देखा, आप नहीं है बिस्तर पर, और मुझे महसूस हुआ कि आप घर से बाहर गए हैं, मैं आपके पीछे पीछे चलती रही, क्योंकि प्यारे आका अलैहिस्सलाम की खसूसियत थी, आपको आपकी खुशबू से पहचान लिया जाता था। आप किसी महफिल में जाएं खुशबू आ रही है तो लोग समझ जाते थे कि अभी यहां से थोड़ी देर पहले प्यारे आका अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए हैं। फैजा हुआ फिल बकी, तो मैं खुशबू के जरिए पीछे चलती रही यहां तक कि मैं जन्नतुल बकी में पहुंच गई। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मुझे देखा और फरमाया, कुंती तखाफीना यहीफ अल्लाह अलैकी व रसूलहू, कि आप इस बात को समझ रही थी कि आपके साथ ज्यादती होगी, ना इंसाफी होगी, मैं कहीं और चला गया, किसी और अहलिया के पास चला गया, आज आपकी बारी थी तो मैं आपके साथ ही था, आप क्या समझी? तो आपके पास जवाब नहीं था, या रसूल अल्लाह इन्नी ज़नंतु अन्नका अतैता बादा निसाइका, मैं ये समझी थी कि आप किसी और के पास तशरीफ ले गए, मैं आराम कर रही थी। फकौल इन अल्लाह अज़्ज़ा वजल, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं आज की रात लैलतुन निस्फी मिन शाबान, ये शाबान की 15वीं रात है, शाबान की 15वीं रात, अल्लाह ताला की रहमतें आसमान पर नाजिल होती हैं। फयगफिरु ली अक्सरा मिन अददि शारी गनमी कल्ब, इस रात अल्लाह ताला बनी कल्ब की बकरियों के बाल बराबर मुसलमानों की बख्शिश और मगफरत फरमा देता है।
अभी अलग तफसील है, कभी मैं इंशाअल्लाह जिक्र करूंगा, बनी कल्ब कबीला कौन था, इनकी कितनी बकरियां थी, ये समझाने के लिए बयान किया गया। मुझे बताएं कौन मुसलमान होगा जिसको अल्लाह ताला ने 200 बकरियां भी दी हों और 200 बकरियों के एक एक करके बाल काउंट करना शुरू करे। यानी इसके बताने का मकसद ये है, अनइमेजिनेबल, काउंटलेस, इतनी बेशुमार तादाद में अल्लाह ताला मुसलमानों को बख्श देता है जिसका आप अंदाजा भी नहीं कर सकते, आप गिन भी नहीं सकते, आप इसको शुमार भी नहीं कर सकते कितने बख्शिश होगी, इतनी तादाद में अल्लाह ताला बख्श देता है। तो खुश नसीब में जो आज की रात दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मगफरत कर देता है। आप कोशिश करें, बाज लोग ऐसे भी होते हैं अपने भाई बहनों में नफरतें होती हैं, और बात क्या है जागीर की, मकान की, मकान की वजह से झगड़ा है, गाड़ी की वजह से झगड़ा है, आपने किसी के पैसे ले लिए, किसी ने आपके पैसे ले लिए और नाराजगी है, हफ्तों के हफ्ते हो गए, महीने के महीने हो गए, साल के साल हो गए, बात नहीं, दुनिया की खातिर आपने आपस में नफरत रखी है। तो आज की रात ऐसी रात है, जब तक वो आपको माफ नहीं करेगा तो आपकी माफी नहीं होगी। हुकूकुल इबाद, राइट्स ऑफ बॉन्डमैन, अल्लाह ताला के बंदे जब आपको माफ नहीं करेंगे तो आपके लिए माफी नहीं है। आपकी निगरानी में जितने लोग काम करते हैं आप उनसे माफी मांग लें। बाज लोगों में बहुत ज्यादा, दे आर टू मच एरोगेंट, अपने साथ वाले के साथ बहुत ज्यादा हकारत का सलूक करते हैं। तो याद रखें, जब आपका अजीज आपसे नाराज है तो अल्लाह ताला की बारगाह में आपकी तौबा कबूल नहीं होगी। तो अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा करें। अब जिसको माफी मांगनी थी, अब तो जाहिर है रात गुजर गई, फोन करना भी मुश्किल है, तो आदमी दिल में इरादा करे अल्लाह ताला उनके दिल में मेरे लिए मोहब्बत डाल दे और जब मेरी मुलाकात हो मैं उनसे माफी मांगू तो ये मुझे माफ कर दे। बट आज की रात बड़ी गोल्डन हमारे लिए रात है। एक हदीस पाक में यूं आता है कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम बीबी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम घर में तशरीफ लाए, आपने अपने नालेन मुबारक बिस्तर शरीफ के पास रखे। हुज़ूर अलैहिस्सलाम थोड़ी देर लेट गए और थोड़ी देर लेटने के बाद, आराम करने के बाद, खामोशी से प्यारे आका अलैहिस्सलाम उठे हैं और आप तशरीफ लेके जाते हैं। मैं आपके पीछे पीछे जाती हूं, यहां तक कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम जन्नतुल बकी कब्रस्तान पहुंच जाते हैं और मैंने ये देखा प्यारे आका अलैहिस्सलाम काफी देर तक वहां पर खड़े रहे, काफी देर तक खड़े रहे। पता ये चला कि कब्रस्तान जाना ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और कब्र वालों को भी जरूरत है, कब्र वालों को भी जरूरत है कोई आकर हमारे पास आकर दुआ करे। बीबी आयशा सिद्दीका फरमाती हैं हुजूर अलैहिस्सलाम खड़े रहे, फिर प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी। अब मैंने ये समझा कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम वापस आने वाले हैं तो मैं तेज तेज दौड़कर घर पर आने लगी और मैं पहले आकर पहले पहुंच गई। जब मैं घर पर आई तो मेरी सांस चढ़ी हुई थी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या बात है आपकी सांस फूली हुई है, और हुजूर ने मेरे सीने पर हाथ मारा, क्या बात है आपकी सांस फूली हुई है। कहा नहीं कोई बात नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम जिनकी निगाहें आसमानों पर हैं तो हुजूर से कहां छुप सकता था कि हुजूर अलैहिस्सलाम दुआ मांग रहे और पीछे आयशा सिद्दीका मौजूद है। हुजूर फरमाते हैं तुम्हारे दिलों के ख्यालात भी मुझ पर पोशीदा नहीं है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जब मैं वापस आ रहा था तो मेरे आगे तुम ही चल रही थी, जब मैं वापस आ रहा था मेरे आगे तुम ही चल रही थी, तुम क्या समझी कि तुम्हारे साथ ज्यादती होगी, नाइंसाफी होगी, मैं कहीं और चला जाऊंगा, मैं तो लोगों को हुकूक सिखाने आया हूं, तुम्हारी हक तलफी नहीं हो सकती। प्यारा आका अलैहिस्सलाम अपने घर वालों का बड़ा ख्याल रखते थे। एक हदीस पाक में आता है कि आप मुझे इजाजत देती हैं कि मैं आज की रात खूब पूरी रात इबादत कर लूं, यानी अपनी बीवी अपनी अहलिया मोहतरमा से हुजूर इजाजत मांग रहे, तो तुम क्या समझी कि तुम्हारे साथ ज्यादती होगी, नाइंसाफी होगी, इनजस्टिस होगा। का नहीं नहीं ऐसी बात तो नहीं है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया कि आज की रात 15वीं रात है, जिब्रील अमीन मेरे पास आए थे और जब वो मेरे पास आए थे मुझे पता था तुम जाग रही थी, उन्होंने मुझसे कलाम किया, बात की, लेकिन उनकी आवाज तुमको नहीं सुनाई दी और जब मैंने जवाब दिया तो मैंने जो बात कही मेरी आवाज भी तुमको नहीं सुनाई दी। मेरी आवाज भी होता है, हमारी महफिलों में जिन्नात बैठे होते हैं जो बड़े बड़े सूफिया मशाइख होते हैं, यूं इशारा करते हैं, बात कर रहे होते हैं, वो समझ भी रहे होते हैं, जा भी रहे होते हैं, उनसे बातचीत भी हो रही होती है। अब उस रिजालुल गैब होते हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम बात कर रहे थे, उनकी आवाज तुम्हें नहीं आई, मेरी आवाज भी तुम्हें नहीं आई, उन्होंने मुझे कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज शाबान की 15वीं रात है, अहले बकी आपकी दुआओं का इंतजार कर रहे हैं, बकी वाले आपकी दुआओं का इंतजार कर रहे हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्रील अमीन जब आए तो उनके कहने पर मैं बकी चला गया और मैंने अपने भाइयों के लिए दुआ मांगी। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने आज की रात कब्रस्तान जाकर दुआ मांगी। अज़ीज़ाने गिरामी में अर्ज यह करना चाहता हूं, पता ये चला कब्रस्तान वालों को दुआओं की जरूरत होती है,
چاہے وہ کتنا ہی متقی پرہیزگار ہو، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے کسی کی دعا کی ضرورت نہیں ہے، دعا کی ضرورت تو ہوتی ہے۔ پتہ یہ چلا کہ وہ زندگی ایک زندگی ہے، ایک حقیقت ہے اس کی۔ لیکن آج کچھ لوگ ایسے ہیں، الامان الحفیظ، ہر زمانے میں ایسے فتنے اور فرقے ہیں، اس زمانے میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ قبر کا عذاب نہیں ہوگا، آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ مولوی لوگ ہیں نا، ایسے ہی آپ کو ڈراتے رہتے ہیں کہ قبر کا عذاب ہوگا، قبر میں سانپ ہوں گے، قبر میں بچھو ہوں گے، قبر میں کیڑے مکوڑے ہوں گے۔ یہ مولویوں کو تو کام ہی ڈرانا ہے، مولوی ڈراتے رہتے ہیں لوگوں کو۔ یہ ماڈرن طبقہ ہے، وہ کہتا ہے کہ قبر میں کوئی عذاب نہیں ہے، ہو تو نظر آنا چاہیے۔ آپ قبر کھول کے دیکھیں، آج ایڈوانس دور ہے، آپ ٹیلیسکوپ، مائکروسکوپ تو ختم ہو گیا، ٹیلیسکوپ کا زمانہ ہے، لوگ مارس پر پہنچ گئے، اور یہ مولانا کہتے ہیں قبر کے نیچے عذاب ہو رہا ہے، عذاب ہو تو نظر آنا چاہیے۔ تو عزیزان کرام، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، ہمارا عقیدہ ہے قبر کا عذاب برحق ہے، قبر کا عذاب ہو کے رہے گا۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کا خلاصہ ہے، ان عذاب القبر حق، قبر کا عذاب سچ ہے، برحق ہے۔ اگر آپ کے دل میں وسوسہ ہو، قرآن میں کہاں پر ہے؟ یہ تو حدیثیں ہیں۔ بعض لوگ معاذ اللہ حدیثوں کو بھی جھٹلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں حدیث 150 سال کے بعد، امام بخاری تو 150 سال کے بعد پیدا ہوئے ہیں، 200 سال کے بعد پیدا ہوئے ہیں، یہ لوگوں نے اپنی طرف سے حدیث بنا لی۔ جب حدیث ہم پیش کریں تو کہتے ہیں حدیث من گھڑت ہے معاذ اللہ۔ اب آئیے میں آپ کے سامنے قرآن پاک کی آیت پیش کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، 24 پارہ ہے، النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، فرعونیوں پر، جو فرعون کے ماننے والے تھے، صبح شام ان کو آگ کا عذاب دیا جاتا ہے۔ النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا، فرعون پر، فرعونیوں پر صبح شام آگ کا عذاب دیا جاتا ہے۔ مجھے بتائیں، جہنم میں تو سب بعد میں جائیں گے، جنت میں سب بعد میں جائیں گے، یہ قرآن پاک کی آیت ہے۔ یو ردون علیہا گدو وعشیا، فرعونیوں پر صبح بھی عذاب ہوتا ہے، رات میں بھی عذاب ہوتا ہے، تو کون سا عذاب ہے؟ جہنم تو نہیں ہے، جہنم تو حساب و کتاب کے بعد ہوگی۔ تو مفسرین کرام نے فرمایا، اس سے واضح ہے یہ قبر کا عذاب ہے، جو صبح بھی ہوتا ہے، شام بھی ہوتا ہے۔ اس آیت کریمہ سے ثابت ہوا قبر کا عذاب برحق ہے، ہو کے رہے گا۔ اسی طرح قرآن پاک میں 29 پارے میں سورہ نوح، حضرت نوح علیہ السلام کی نافرمان قوم کے متعلق ذکر ہے، مما خطیئاتہم اغرقوا، وہ اپنے گناہوں کی وجہ سے اغرقوا، غرق کر دیے گئے، عذاب میں مبتلا کر دیے گئے، فادخلوا نارا، اب جیسے ہی مرے، عربی زبان میں فا کا معنی کنٹینیوٹی، فوراً جیسے ہی مرے، فادخلوا نارا، ان کی قبروں میں آگ داخل کر دی گئی، وہ آگ میں داخل کر دیے گئے۔ نارن کا معنی جہنم ہے۔ اب مجھے بتائیں، جہنم تو بہت دور ہے، کہاں نوح علیہ السلام کا زمانہ اور کہاں جہنم کا ٹھکانہ، ہزاروں سال کا فاصلہ ہے۔ تو یہ فرمایا کہ جو گناہوں کی وجہ سے غرق کر دیے گئے، عذاب کا شکار ہو گئے، فادخلوا نارا، ان کو آگ میں داخل کر دیا۔ یہ کون سی آگ ہے؟ مفسرین کرام فرماتے ہیں قبر کی آگ ہے۔ پتہ یہ چلا میرے محترم مسلمان بھائیوں، قبر کا عذاب تو ہو کے رہے گا، لیکن خوش نصیب ہوتے ہیں جو دنیا میں نیک اعمال کرتے ہیں، بعد مرنے کے اللہ تعالیٰ ان کی قبروں میں خوشبو پیدا فرما دیتا ہے، ان کی قبروں سے خوشبوؤں کی لپٹیں نکلتی ہیں، ان کا کفن بھی چمکدار ہوتا ہے۔ کتنی ایسے یوٹیوب پہ کلپ موجود ہیں، کئی ایسے واقعات ہر دن ہر مہینے ہوتے ہیں، کسی غریب علاقے میں، گاؤں دیہاتوں میں بارشیں ہوتی ہیں، قبر کھل جاتی ہے، اور کوئی قبرستان سے گزرنے والا جب قبرستان سے گزر رہا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ روزانہ گزرتا ہوں، لیکن آج کیا بات ہے کہ قبرستان کے باہر سے خوشبو آ رہی ہے۔ تو خوشبو کو فالو کرتے کرتے وہ ٹھیک اسی قبر میں پہنچتا ہے، تو دیکھتا ہے کہ قبر کھلی ہے اور قبر سے خوشبو آ رہی ہے، اور جس طرح تدفین ہوئی تھی کفن، اسی طرح صحیح اور سلامت۔ یہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا یہ معاملہ ہوتا ہے۔ عزیزان گرام، آئیے میں حدیث پاک آپ کی خدمت عرض کرتا ہوں، بخاری شریف کی حدیث ہے، جس سے یہ واضح ہوگا کہ آدمی کو جب قبر میں جانا ہے تو عذاب تو ہے، اس سے کوئی چھٹکارا نہیں۔ ان ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں، مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بحائط من حیطان المدینۃ، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ شریف میں کہیں سے گزر رہے تھے، مدینہ شریف کے باغیچوں میں سے کہیں سے گزر رہے تھے، او مکہ تھا، یا مکے سے گزر، مکے کے کسی باغیچے میں سے گزر رہے تھے، فسمیا صوت انسانین یعذبانی فی قبورہما، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دو لوگوں کی آواز سنی کہ جن کی قبر میں عذاب ہو رہا تھا، ہمیں نہیں پتا چلا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دو لوگوں کی مجھے آواز آ رہی ہے، ان کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سماعت کا اندازہ لگائیں، عذاب قبر کے اندر ہو رہا ہے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کی آواز آ رہی ہے، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان۔
तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं युअज़्ज़बानी, इन दोनों पर अजाब हो रहा है, चीख मार रहे हैं, चीखें लगा रहे हैं, दे आर स्क्रीमिंग, ये चीखें मार रहे हैं। वमा युअज़्ज़बानी फी कबीरिन, और कोई बहुत बड़ा गुनाह नहीं, कोई बहुत बड़ा गुनाह नहीं, छोटा गुनाह है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने कैसे फरमाया, कान अहदुहुमा ला यस्ततिरु मिन बौलिही व कान अल आखरु यमशी बिन नमीमती, एक जो था पेशाब की छींटों से नहीं बचता था, एक पेशाब की छींटों से नहीं बचता था, और दूसरा चुगलखोरियां किया करता था, लोगों की चुगलियां किया करता था। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया दा बि जरीदतिन, हुजूर ने टहनी मंगवाई, फकसरहा किसरतैनि, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसके दो टुकड़े किए, फवदा अला कुल्ली कब्री मिनहुमा किसरतन, हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक एक कब्र पे दो टहनियां रखी। फकील अलो या रसूलल्लाह लिमा फअलता हाजा, आप गौर से सुने, आज लगे आप कब्र पे फूल क्यों डालते हैं, आप कब्र पे दुआ क्यों मांगते हैं, आप मजार पे क्यों जाते हैं। तो लोगों को परेशान, भाई आप आज बंदा जिस तरीके भी अल्लाह का नाम ले, अल्लाह का नाम ही ले रहे, लिमा फअलता हाजा या रसूलल्लाह, आपने ऐसा क्यों किया, टहनी तोड़कर जो आप कब्र पे डाल रहे हैं, لعله ان يخفف عنهما ما لم تيبسا او الى ان ييبسا, हुजूर फरमाते हैं जब तक ये तर रहेंगी, खुश नहीं होंगी, इनके जिक्र करने से कब्र वालों को फायदा होगा। आपको बात समझ नहीं आई, इसमें तवज्जो नहीं आपकी, इसमें बात गौर करें, अगर आदमी मोहब्बत के कानों से इसको सुने, सुभान अल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं लकड़ी तोड़ी, लकड़ी तोड़ने के बाद हुजूर ने कब्र में रखी, जब तक टहनी जिक्र करती रहेगी कब्र वाले को फायदा होता रहेगा। यह बात बताना मकसूद नहीं है, यह हुजूर की आजजी इनके सारी है, जो आपको नुक्ता अर्ज कर रहा हूं, यह अहले मोहब्बत की मजलिस से आपको बात समझ में आएगी। आप मुझे बताएं कि टहनी के जिक्र करने से कब्र वाले को फायदा हो गया, ऐ मुसलमानों क्या प्यारे आका जिस कब्र पर आए हैं तो उस कब्र पर कितनी नूरानियत का नुजूल हो रहा होगा, आप इस बात को नहीं समझे। जिस कब्र वाले की कब्र की आवाज को प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने सुन लिया, और वो अल्लाह का महबूब जब उंगली से इशारा करे तो चांद के दो टुकड़े हो जाएं, जिसकी उंगलियों से पानी के चश्मे जारी हो जाएं, तो मुझे बताएं क्या उस नबी को दरख्त की टहनी कब्र पे रखने की जरूरत है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की अबरू का अगर इशारा हो जाए, हुजूर के इशारे करने से जो है दुनिया का निजाम चेंज हो सकता है, मुर्दा जो है जिंदा हो सकता है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम के करम फरमाने से तो वैसे ही करम हो चुका था कि जिसकी कब्र पर प्यारे आका तशरीफ लेकर आए हैं और अपनी रहमत और निगाह करम फरमा रहे हैं, हुजूर टहनी तोड़ रहे हैं, टहनी ने जिक्र बाद में क्या होगा, साहिब कब्र की मगफरत पहले हो चुकी होगी, टहनी ने जिक्र बाद में क्या होगा, वो कितना खुश नसीब है जिसकी कब्र पर प्यारे आका अलैहिस्सलाम खड़े हैं। ये तो मुझे और आपको समझाने के लिए हुजूर बता रहे हैं, ये आग बाद में आने वाले गुमराह बेदीन और एथिस्ट किस्म के लोगों को, जो दीन बेजार लोग, उनको समझाने के लिए कि देखो जब नबी जिस टहनी को रख दे, टहनी के जिक्र करने से फायदा हो सकता है, तो बाद में दुआ करने वालों के लिए फायदा क्यों नहीं हो सकता है। लोग कहते हैं कि आप स्वयं क्यों करते हैं, चालीसवां क्यों करते हैं, आप उर्स करते हैं, बरसी करते हैं, दुआएं मांगते हैं, ये क्यों करते हैं, फातिहा क्यों करते हैं, इसकी जरूरत नहीं है। हुजूर ने यह सबक दे दिया, जब टहनी के रखने से फायदा हो सकता है तो मौलवी, आलिम, पीर, फकीर, नमाजी, बूढ़े, इनके दुआ करने से फायदा क्यों नहीं हो सकता है, जब टहनी जिक्र करे तो फायदा हो सकता है। अंदाजा करें कि हमारे दीन में कितनी मोहब्बत है कि आप जाएं उनकी कब्र पे, अब जब आप फातिहा पानी करेंगे, दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, हमारे यहां पाकिस्तान में बाज जहां बहुत ज्यादा दीनी माहौल है, आपको हैरानगी होगी, वो कब्रिस्तान में शबे बरात में बैठकर पूरा कुरान खत्म करते हैं। यूके में, यूएसए में बाज अब जगहें ऐसी हैं, लोग देख रहे हैं कि हमारे बच्चे दीन से दूर हो गए हैं, तो पूरी रात लोग मस्जिद में आते हैं और 30 बच्चे सेलेक्ट करते हैं, एक एक बच्चा एक एक पारा पढ़ता है, सारे लोग सुनते हैं, या कब्रिस्तान जाते हैं, पूरा कसीदा बुरदा शरीफ का खत्म करते हैं, 2-3 घंटे कब्रिस्तान में महफिल करते हैं, फिर मस्जिद में आके पूरी रात जागते हैं। तो लोगों की मोहब्बत है, जो आदमी जितना ज्यादा मेहनत करे, तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम का आप देखें क्या शान है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम की, जो नबी जमीन के ऊपर खड़ा होकर जमीन के अंदर होने वाले अजाब को मुलाहिजा कर ले, उस नबी की क्या शान होगी, और हुजूर दुआ फरमाए तो उनकी नजात नहीं होगी, पता यह चला कि कब्र में अजाब तो बरहक है। और मेरे और आपके कितने गुनाह हैं, अगर आप गौर करें, हुजूर ने फरमाया वमा युअज़्ज़बानी फी कबीरिन, कोई बहुत बड़े गुनाह की वजह से अजाब नहीं हो रहा था, बस एक था पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, एक चुगली कर लिया करता था। मुझे बताया मेरा और आपका शुमार हम कहां जाएंगे। आज आदमी को बड़ा फखर है, और बाज हमारे भाई ऐसे होते हैं, कपड़ा पहने तो कपड़े का भी जो है वो सही जो है
रुकू भी सजदा है, रुकू सजदे में भी उसका जो है अपने कपड़े का उसको कलफ और कपड़े का डिजाइन उसको उसका ख्याल रखना है। आदमी नमाजों को कजा कर दे, पूरी पूरी रात जो है आदमी जा रहा है, हमारे यहां बाज लोग ऐसे हैं कि घूमने जाते हैं, उनसे पूछे नमाज कहां पढ़ी, सॉरी मौलाना आई फॉरगॉट टू प्रे। आप बताएं नमाज उसने कजा कर दी है। आप गौर करें मेरे मोहतरम मुसलमान भाइयों, हुजूर फरमाते हैं बस पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, पेशाब के छींटों से ना बचने वाले पर कब्र पे अजाब हो रहा है तो जो नमाज कजा करता होगा उसको कितना अजाब होगा, जो गालियां देता होगा उस पर कितना अजाब होगा। बात बात में मैं आपको समझाने के लिए कहूं, आपको बाद में समझ में आए कि वो कमीनो मारू है, यानी उसकी जबान में दिन में 100 दफा वो गालियां देगा, डील करेगा तू वो कमीनो मारू है, तू एरो मारू है, तू एरो मारू है, यानी जब तक वो जबान से गाली ना दे उसकी बिजनेस ट्रांजेक्शन पूरी नहीं होगी। अब मुझे बताएं जिसकी जबान पे गालियां हो, जिसकी जबान पे झूठ हो, जिसकी जबान में दगाबाजी हो, झूठी कसमें खाता हो, हम कसम खाया तो इंग्री तो दुकान शुरू दी, अभी तो मैंने बिस्मिल्लाह की है, अभी तो काम शुरू हुआ है, आपको मैं झूठ क्यों बोलूंगा, मैं बिल्कुल साफ सुथरा काम है। अब बताएं जिसका सुबह भी धोखे से हो, शाम भी धोखे से हो, मां बाप के सामने आवाज उठाता हो, मां बाप का दिल दुखाता हो, हराम काम वो करता हो, और कितने ऐसे हराम काम है, हम नाम लेंगे तो कहेंगे मौलाना जो है ना हमें बता रहे हैं, मैं नाम नहीं लेता, हर आदमी खुद समझदार है, किसी मुफ्ती की जरूरत नहीं होती। प्यार आका अलैहि सलातो सलाम ने कितनी प्यारी बात इरशाद फरमा दी, हर आदमी का पर्दा बाकी रहे, हुजूर ने फरमाया इस्तफ्ती कल्बक देयर इज अ मुफ्ती इन योर हार्ट सिटिंग देयर, देयर इज अ मुफ्ती इन यू सिटिंग देयर, यू कैन आस्क हिम ही विल आंसर यू, एम आई राइट और रॉन्ग। हुजूर फरमाते हैं आपके दिल में एक मुफ्ती है, अपने दिल से पूछें आप, आपका दिल खुद कहेगा कि वाकई मैं बहुत गलत इंसान हूं, वाकई मैंने जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी में गुजारी है। आप गौर करें, हुजूर फरमाते हैं पेशाब के छींटों से उस पर अजाब हो रहा था तो जिसने गुनाह किए होंगे, हराम काम किए होंगे, उस पर कितना अजाब होगा। दूसरी हदीस से पाक में आता है प्यारे आका अलैहि सलातो सलाम फरमाते हैं ईतूनी भी जरी दतैनी, मेरे पास दो लकड़ियां लेकर आओ, दो शाखें लेकर आओ। हुजूर के पास दो शाखें लाई गई, फजअला इहदाहुमा इंदा रासिही वल आखरु इंदा रिजलेही वल आखरा इंदा रिजलेही, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक लकड़ी सर पे रखी है, एक लकड़ी पांव पे रखी है। साहबा ने पूछा कि इससे फायदा होगा, अयनफउहु ज़ालिका, इससे फायदा होगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं जब तक ये अल्लाह का जिक्र करती रहेंगी, लन यज़ाला युखफ्फिफानु, हमेशा जब तक ये रहेंगी अल्लाह ताला इनके रहने से अजाब में कमी करता रहेगा, अजाब में कमी होती रहेगी। तो मेरे मोहतरम मुसलमान भाइयों, जब भी आपको मौका मिले आप अंदाजा करें क्या शान है, लकड़ी के जिक्र करने से, टहनी के जिक्र करने से फायदा हो रहा है। मैं और आप, हमारे पास वक्त है लेकिन हम अपने अजीजों की कब्र में नहीं जाते, यहां पर तो बड़ी सहूलत है आदमी जाते वक्त, कितने ऐसे लोग हैं वो सुबह रोजाना काम पे जाने से पहले अपनी वालदा की कब्र पे फातिया के लिए जाते हैं, हर जुम्मे को चले जाते हैं, हर इतवार को चले जाते हैं, वो कितना बदनसीब है जो पूरा पूरा साल गुजर जाता है उसे अपने मां बाप की कब्र याद नहीं आती है, मां बाप के लिए दुआ नहीं करता है। अजीजाने ग्राम, आज शबे बरात में उनके लिए, अजीजों के लिए खूब दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मगफिरत फरमाए, जिनके लिए आसानी हो उनकी कब्र पे जाए। आज दुनिया में आदमी हर इम्तिहान की तैयारी करता है लेकिन अफसोस है कि कब्र के इम्तिहान की तैयारी नहीं है। आदमी कब्र में सवालात होंगे, कब्र के सवालात की तैयारी करें कि जब कब्र में उससे सवालात होंगे मैं क्या जवाब दूंगा, दुनिया के इम्तिहानात की तो मैंने तैयारी कर ली है। तो अज़ीज़ाने गिरामी कब्र में सवालात होंगे, प्यारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं पूछा जाएगा मन रब्बू का, तेरा रब कौन है, मा दीनू का, तेरा दीन क्या है। ये जवाब वही देगा जिसने दुनिया में नेक आमाल किए होंगे। लेकिन अंग्रेज फिलोसोफर जो गैर मुस्लिम था उसने कहा यू विल बी स्पेंडिंग मोर टाइम अंडरग्राउंड देन द टाइम यू स्पेंट अबव द ग्राउंड, यानी वो कहने लगा कि हम दुनिया की रंगीनियों में इतने मसरूफ हो चुके हैं, हम खुद भूल चुके हैं कि यू विल बी स्पेंडिंग मोर टाइम अंडरग्राउंड, दुनिया में कब्र में ज्यादा वक्त गुजारना है और कब्र के ऊपर जमीन में कम वक्त गुजारना है। जहां ज्यादा वक्त गुजारना है उसकी हमने फिक्र नहीं की है और जहां कम वक्त गुजारना है उसकी हम फिक्र में लगे हुए हैं। विलियम शेक्सपियर एक बहुत बड़ा पोएट और बहुत बड़ा जो है फिलोसोफर था, उसने कहा ऑल द वर्ल्ड इज जस्ट अ स्टेज एंड ऑल मेल एंड फीमेल्स आर जस्ट प्लेयर्स एंड आर्टिस्ट, उसने कहा दुनिया एक तमाशे का नाम है। विलियम शेक्सपियर 500 साल पहले उसने कहा कि दुनिया जो है खेल और तमाशे का नाम है और मैं और तुम सिर्फ आर्टिस्ट हैं, अपना काम करते हैं और काम करके चले जाते हैं, किसी का क्या रोल है, किसी का क्या रोल है। अजीजाने ग्राम, ये दुनिया की हकीकत है कि जिसको हम फरामोश कर चुके हैं कि दुनिया की हकीकत, दुनिया बिल्कुल चंद रोजा जिंदगी है, असल जो मेरी और आपकी जिंदगी है वो कब्र की जिंदगी है। इसीलिए हर जुम्मे में उमूमन
پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیاری حدیث پڑھی جاتی ہے، حضور فرماتے ہیں البر لا یبلا والذنب لا ینسا والدیان لا یموت، میرا عزیز یاد رکھ تیری نیکی کبھی پرانی نہیں ہوگی، یور گڈ ڈیڈ ول نیور گیٹ روٹن، تمہاری نیکی کبھی پرانی نہیں ہوگی، والذنب لا ینسا یور سنز ول ناٹ بی فارگیٹن، تم یہ سمجھتے ہو میری نیکی ہے کسی کام نہیں آئے گی، میرے گناہ ہیں بھلا دیے جائیں گے، عزیزان گرامی نہ نیکی پرانی ہوگی نہ گناہ بھلائے جائیں گے، والدیان لا یموت اور اللہ کو کبھی موت نہیں آنی ہے، اعمل ما شئت اب جو کرنا ہے کر لے، کما تدین تدان جیسا کرے گا ویسا تجھے ریٹرن ملے گا، اب بتائیں کہ ہم نے کیا تیاری کر کے رکھی ہے، آدمی جو پیسے جمع ہوتے ہیں، لوگ گولڈ کا بزنس کرتے ہیں، لوگ جو شیئرز خریدتے ہیں بزنس میں لگاتے ہیں، بڑے بڑے بزنس کرتے ہیں، عزیزان کہ آپ دنیا کا ہر حلال کام کریں لیکن ہر مسلمان کو اپنی آخرت کے لیے بھی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، آخرت کے لیے نیکیاں جمع کر کے رکھیں، آدمی پلاننگ کرے کہ میرے بچے ہیں یہ بچہ جو ہے میری آخرت میں زیادہ معاون ہوگا، یہ زیادہ ہیلپ کرے گا، آپ کو حیرانگی ہوگی قرآن پاک میں ایسے مقامات ہیں جلود اللہ تخشعر جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ، کہ اللہ کے بعض بندے ایسے ہیں جب ان پر قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے فرمایا ان کی جلد جو ہے کھالے نرم پڑ جاتی ہے، وَقُلُوبُهُمْ إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ ان کے دل اللہ کے ذکر سے نرم پڑ جاتے ہیں، اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ، اور اللہ کے بعض پیارے تو ایسے ہیں جب اللہ کا ذکر کیا جائے ان کے دل نرم پڑ جاتے ہیں، آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں، مجھے بتائیں کہ آج امت میں کتنے ایسے مسلمان گھرانے ہوں گے کہ جن کے بچے قرآن کی تلاوت کریں تو ماں باپ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہوں گے، جن کے بچے نعتیں پڑھیں تو سننے والوں کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہوں گی، عزیزان گرامی اس کا مطلب یہ ہے ہم نے آخرت کے لیے انویسٹمنٹ نہیں کی ہے، آج بچہ فزکس تو پڑھ رہا ہے، نیوٹن کو پڑھ رہا ہے، آج بچہ کیمسٹری پڑھ رہا ہے اور ہائیڈروجن آکسیجن پہ جو ہے وہ ڈیبیٹ کر رہا ہے، آج بچہ جو جغرافی پڑھ رہا ہے، آج اس کو لیٹیچیوڈ لانگیچیوڈ دنیا کے نقشے اس کو بتائے جاتے ہیں، وہ دنیا کے نقشہ دیکھ کر پہچان لے گا، آپ کو سمجھا دے گا، مولانا دیکھیں یہ جو ہے افریقہ ہے، ملاوی اس طریقے سے ہے، موزمبیک اس طریقے سے ہے، ساؤتھ میں یہ ہے، سینٹرل میں یہ ہے، ایسٹ میں یہ ہے، ویسٹ میں یہ ہے، اس کو پورا دنیا کا پتا ہے، مجھے اور آپ کو جس شہر کا نہیں پتا ہوگا انٹارکٹیکا کا اس کو پتا ہے، اس سے پوچھیں بھائی کہ طہارت کے اور تیمم کے مسائل قرآن کے کس چیپٹر میں ہیں، تو کہے گا مولانا آئی ڈونٹ نو آئی ایم سوری، یو ڈونٹ نو اباؤٹ تیمم، یو ڈونٹ نو اباؤٹ طہارت، اس کا مطلب عزیزان گرامی ہم نے فیوچر کی انویسٹمنٹ نہیں کی ہے، آخرت کی ہمارے پاس کوئی تیاری نہیں ہے، آئیے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں اللہ کے نیک بندوں نے کیسی تیاری کی ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات میں آتا ہے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھی جب قبر میں جاتے تھے اور سارے دوست مل کر جب قبرستان جاتے تھے تو لوگوں نے عجیب بات دیکھی، حضرت عثمان غنی سے فرمایا اذا وقف علی القبر یبکی حتی تبول لحیته، وہ کہنے لگے کہ ہمارا ساتھی عثمان بن عفان وہ شخص کہ جس کو حضور نے بار بار جنت کی بشارت عطا فرمائی، لوگوں کو یہ بھی یاد نہیں کتنی دفعہ جنت کی بشارت دی، کتنی دفعہ ان کو جنت کا مژدہ سنایا ہے، تو کہنے لگے یب کی کیا بات ہے عثمان، جب تم قبرستان آتے ہو تمہاری داڑھی گیلی ہو جاتی ہے، قبرستان آ کے تم اتنا روتے ہو کیا بات ہے، حتی یبل لحیته تمہاری داڑھی پوری تر ہو جاتی ہے کیا بات ہے، فقیل لہو تذکر الجنت والنار فلا تبکی وتذکر القبر فتبکی، آپ کے سامنے جنت کا ذکر ہوتا ہے آپ کو رونا نہیں آتا، جہنم کا ذکر ہوتا ہے رونا نہیں آتا ہے، قبر کا جب ذکر ہوگا تو آپ کی آنکھیں بھیگ پڑتی ہیں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے فرمایا یہی تو جگہ ہے جہاں پر آدمی کو آ کے رونا چاہیے، یہی تو جگہ ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر جب آدمی آتا ہے تو اس سے اندازہ ہوتا ہے چاہے میں جتنا بھی خوبصورت ہوں جانا آدمی کو مٹی کے اندر ہی ہے، چاہے میرا لباس جتنا ہی بہترین ہو جانا یہاں پر ہی ہے، ان القبر اول منازل الاخرتی، کہ بے شک قبر جو ہے آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے، فن نجا منہ اگر یہاں پر نجات ہو گئی ہے فما بعده ایسر منہ اس کے بعد تو آسانی ہی آسانی ہے، وَإِن لَّمْ يَنْجُ مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ أَشَدَّ مِنْهُ اگر یہاں پر نجات نہیں ہوئی یہاں پر آپ سوال کے جواب نہ دے سکے تو بعد میں پھر تکلیف ہی تکلیف ہے، بہت شدت ہے، تو عزیزان گرامی آج کی رات جب آدمی قبرستان جائے قرآن پاک میں حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ تم قبرستان چلے گئے قبر جا کر بھی تمہارا دل نرم نہیں ہوتا ہے، روزانہ قبر کو جا کے دیکھتے ہو پھر بھی تمہارا دل نرم نہیں ہوتا، پھر بھی نمازوں کو قضا کرتے ہو، پھر بھی گناہ کے کام کرتے ہو، تو عزیزان گرامی ہمارے پاس بہت ہی اچھا وقت ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے، ان زندگی کے لمحات کا فائدہ حاصل کریں، جتنا ہو سکے آدمی نیکیاں کریں،
जितना हो सके नमाजें पढ़े, नवाफिल पढ़े, सदका खैरात करे। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, इंसान कभी तूने गौर किया, तू अपनी जिंदगी में नरम नरम बिस्तरों पर आराम करता है, लेकिन याद रख कब्र में कोई बिस्तर नहीं होगा। तू अपनी जिंदगी में रोजाना लिबास को तब्दील करता है, लेकिन याद रख कब्र में कोई लिबास नहीं होगा, और जो लिबास दिया जाएगा फिर बदला नहीं जाएगा। तू अपनी जिंदगी में अपने लिए रोशनी का इंतजाम करता है कि मेरे लिए सूरज की रोशनी है, चांद की रोशनी है। इस जमाने में हम देखें यूपीएस है, जनरेटर है। इंसान गौर कर, दुनिया में तो रोशनियों के बेतहाशा सामान मौजूद हैं, लेकिन कब्र में किसी रोशनी का इंतजाम नहीं है। कब्र में कहीं से रोशनी नहीं है। वो इंसान जो दुनिया में बड़े बड़े मकानात में रहते हैं, याद रखें अगर हम गौर करें, अल्लाह ताला ने इतना बड़ा मकान दिया है, बाद मरने के 2 गज कब्र के घड़े के अंदर ही जाना है, कब्र के घड़े के अंदर जाना है। दुनिया में बेहतरीन सवारियों पे सवार होने वाले जिन्हें अल्लाह ताला ने सवारियां दी हैं, याद रखें कब्र के अंदर कोई सवारी नहीं है। जब आदमी कब्र की जिंदगी मुकम्मल करेगा और गुनाहगार होगा, जब कब्र से निकाला जाएगा तो मुहद्दिसीन फरमाते हैं, हुजूर ने फरमाया वो नंगा कब्र से निकलेगा, बरहना कब्र से निकलेगा। बीबी आयशा सिद्दीका हैरान हो गई, शर्म से अपना मुंह झुका लिया, या रसूल अल्लाह क्या हम कब्र के अंदर से बढ़ाना निकलेंगे, नेकेड निकलेंगे, नंगे निकलेंगे? ऐसा कैसे हो सकता है? क्या औरतें भी कब्र से ऐसी निकलेंगी अगर औरतें गुनाहगार होंगी? हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो इतना वहशत का दिन होगा, इतना खतरनाक और इतना दहशत का दिन होगा, लोग निकलेंगे तो ऐसे ही लेकिन कोई किसी को देख ही नहीं सकेगा, इतना खौफ तारी होगा। लेकिन यह अलग बात है, अल्लाह ताला के नेक बंदे होंगे तो जन्नत से सवारियां उनके लिए भेजी जाएंगी। वो कब्र से निकलेंगे तो क्या देखेंगे? आज कब्र से निकले हैं तो फरिश्ते मौजूद हैं, जन्नती सवारियां मौजूद हैं और जन्नती लिबास मौजूद है। जन्नती लिबास उनको पहनाकर जन्नती सवारियों पर सवार कर दिया जाएगा और बड़ी शान के साथ जो है वो हशर के मैदान में फैसले के लिए और हिसाब किताब के लिए पहुंचेंगे। आज दुनिया में अपने लिए एसी का इंतजाम करने वाले, पंखों का इंतजाम करने वाले, खुशबुओं का इंतजाम करने वाले, याद रखें ना कब्र में खुशबू है, ना कब्र में जो है हवा का इंतजाम है। छोटी सी इतनी जगह है कि शायद आदमी मुश्किल से खड़ा भी ना हो सके, खड़े होने की भी जगह नहीं है। लेकिन हां, अगर कोई हुजूर का आशिक है, हुजूर पर दुरूद और सलाम पढ़ने वाला है, इब्ने कय्यिम जोजी ने अपनी किताब में लिखा है एक शख्स का इंतकाल हुआ, बाद मरने की किसी ने ख्वाब में देखा कि उसकी कब्र में जो हर तरफ नूर ही नूर है, और जब उसकी कब्र में गया तो कब्र से खुशबू आ रही है, और वहां पर जाकर उसने पूछा कि क्या बात, कि आपकी कब्र से खुशबू आ रही है? तो बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जवाब तो नहीं आया, लेकिन जब रात को सोए तो साहिब कब्र ख्वाब में आए और ख्वाब में आकर कहा तुम पूछते हो मेरी कब्र से खुशबू क्यों आती है, मैं जिंदगी भर कुरान पाक की तिलावत किया करता था, जिंदगी भर तिलावत किया करता था और रोजे रखा करता था, अल्लाह ताला ने तिलावत और रोजों की वजह से मेरी कब्र में खुशबू पैदा कर दी है, और खुदा की कसम कयामत तक मेरी कब्र से इसी तरह खुशबू आती रहेगी। तो जो हुजूर के गुलाम है अज़ीज़ाने गिरामी, जिंदगी जो है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी में गुजारी है। आज ये इरादा करने बड़ी रात है, आदमी सच्ची तौबा करे, अपने अंदर से सुस्ती खत्म करे। हमारे बाज लोग तीन तीन चार चार पाकिस्तान इंडिया में, यहां की बात मैं नहीं करूंगा किसी को बुरा नहीं लगे, पाकिस्तान इंडिया में दीगर जगहों पर चार चार घंटे क्रिकेट स्टेडियम में बैठे होते हैं, फुटबॉल ग्राउंड में बैठे होते हैं, 6-6 घंटे, और खासकर पाकिस्तान इंडिया का क्रिकेट मैच हो तो मैच शुरू होने से 2 घंटे पहले लाइनें लगी हुई है, ईद के दिन सिनेमा घरों के बाहर लाइनें लगी हैं, और उन्हीं मुसलमानों को जब हम मस्जिद में देखें, मौलाना यू टुक 5 मिनट्स मोर, क्या बात हो गई? वही जुम्मे की तकरीर में आएगा, मौलाना आज 5 मिनट ज्यादा हो गए, अब मौलाना इसको क्या कहे? कल रात को तो आप कैसीनो के बाहर 1 घंटे खड़े हुए थे, जब आपको शर्म नहीं आई? आज दीन की बात हो रही है तो आपको शर्म आ रही है? आज दीन नहीं सीखेंगे तो आपकी औलाद दीनदार कैसे बनेगी? आपकी नस्लों में औलिया कैसे पैदा होंगे, वली कैसे पैदा होंगे? अज़ीज़ाने गिरामी, ये गौर तलब आदमी को गौर करना चाहिए। आदमी गौर करे कि मेरा बच्चा हाफिज कुरान हो। आज मामला ये है, बाप ने बच्चे को हाफिज कुरान बना दिया, वो समझा कि भाई के अने मिजो तो ना जन्नत जो टिकट पक्को दी हुई, अने तो मोहर लगी हुई। याद रखें ऐसी बात नहीं है, हाफिज कुरान हो, हाफिज बामल हो, उसकी नमाज कोई कजा ना हो, उसको मां बाप का नाफरमान ना हो, यहां पर जो है उसने जो है कुरान हिफ्ज कर लिया, वो जो है फिर रमजान खत्म हुई, रमजान के बाद वही जो है हराम काम कर रहा है, हराम तमाशा कर रहा है, वही म्यूजिक सुन रहा है, आपके सीने में कुरान है, आप अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं। फिर मां बाप डिमांड करते हैं कि हमारा बच्चा शबीना पढ़ा है, हमारा बच्चा नवाफिल पढ़ा है, हमारा बच्चा लेक्चर दे, हमारा बच्चा स्पीच करे, वो कैसे स्पीच करेगा? आपने उसको अखलाकियत नहीं सिखाए,
हाफिज बनने के बाद जब आपने हाफिज बना दिया, आपका अगला टारगेट होगा इसको कुरान समझाना है, इसको स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेकर आना है। ये क्या बात है, अपने आप को धोखा देते हैं भाई। चलो आम आदमी दाढ़ी ना रखे उसकी बात है, ये क्या बात है, आप मस्जिद के मुसल्ले के साथ मजाक कर रहे हैं। आपने कहा कि मैं बहुत बड़ा जो हूं वो आदमी हूं, तो आप तो चाहते हैं कि तुर्की यहां पर दुनिया भर में जो है इस्लाम तुर्की की तरह हो जाए, मिस्र की तरह हो जाए, कि जो मौलाना भी ऐसे आ जाए कि दाढ़ी मेहराब में रखी हो, जब नमाज का वक्त है दाढ़ी लगा लें, पैंट शर्ट सूट बूट में हो और फिर सूट पहन लें, चलो नमाज का वक्त हो गया नमाज पढ़ लें, और फिर नमाज हो जाए दाढ़ी निकाल के रख दें। कि हम दीन का ऐसा मजाक उड़ाना चाहते हैं। आज मां बाप ने समझ लिया, बच्चे को हाफिज बना दिया, इसके बाद जो चाहे वो करे, ओपन हैंड उसको दे दिया। जैसे ही रजब का महीना आएगा और जमात उस्सानी का महीना आएगा, वो चाहे 40 साल का आदमी हो या 20 साल का नौजवान हो, उसने दाढ़ी रख ली, सबको पता है, सारे नमाजी भी जो है कहते चलो मैं नमाज पाके नमाज ही तो पढ़नी है, करूं वो नमाज पढ़ ली। याद रखें ऐसी नमाज नहीं होगी, वाजिबुल यादा है। आप अपनी मस्जिद के साथ मुसल्ले के साथ मजाक कर रहे हैं, लेकिन क्या करें, दूसरा हाफिज भी नहीं मिलता है, अच्छी आवाज वाला हाफिज भी नहीं है। अंदाजा करें कि हमने आखिरत की बिल्कुल तैयारी नहीं हमारे पास, आखिरत की तैयारी। शब बरात, बाज लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं, ये लोग कब्रस्तान जाते हैं, शब बरात करते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं, और ये फराइज तो करते नहीं है, नमाज तो पढ़ते नहीं है, ये क्या बात है। तो सही मजाक उड़ाते हैं हमारा, बोला शब बरात में हलवा खाते हैं, न्याज करते हैं, पूरी रात जागते हैं, रोते हैं, और फिर नमाज नहीं पढ़ते। तो हमने खुद किसी को उंगली उठाने का मौका दिया है। आप ऐसा किरदार कर लें कि जो आपको देखे वो कहे कि गुलाम ऐसा है तो आका कैसे होंगे, ये मुरीद ऐसा है तो उसके पीर और मुर्शिद कैसे होंगे। आप किसके मुरीद हैं भाई, आप किसके शागिर्द हैं, आपका बच्चा किसका शागिर्द है, किसका मुरीद है, या आपकी तरबियत किसने की है, ये कहां तरबियत हो रही है आपकी, ये कैरेक्टर किसने सिखाया आपको। वो कहेगा कि फुला मुर्शिद हैं, फुला पीर हैं, फुला उस्ताद हैं, फुला इमाम हैं। कहा कि हमें भी उनके दामन से वाबस्ता कर दो इंशाल्लाह। जो हुजूर का गुलाम है, जिंदगी भर उसने हुजूर की वफादारी में गुजारी है, तो किसी ने क्या खूब कहा, कब्र में सरकार आए तो मैं यूं कहूं, और फरिश्ते भी उठाएं तो मैं उनसे ये कहूं, अब तो पाए ना से ए फरिश्तों क्यों हटूं, मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते। कब्र में अगर फरिश्ते आएंगे तो मैं कहूंगा सरकार मौजूद है, अब इनके कदमों को पकड़ लिया है, यहां से हटना नहीं है, मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते। मैं तो आया ही इन्हीं के लिए हूं, जिंदगी इन्हीं के लिए गुजारी है। इसीलिए आला हजरत इमाम अहले सुन्नत दुआ मांगते थे, जो हमने दुआ सुनी है, या इलाही गोरे तीरा की जब आए सख्त राह। इतना बड़ा इमाम है, 1000 किताबों से ज्यादा उसने लिखी है, कौन सा इल्म हो जो उसको ना आता हो, और वो बैठे बैठे एक दफा नमाज लंबी हो गई, फजर की नमाज लंबी हो गई, और उस जमाने में घड़ियां तो होती नहीं थी। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने फजर की नमाज, देखिए हम 10 मिनट की करते हैं, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने शायद 14 मिनट की पढ़ा दी होगी, 15 मिनट की पढ़ा दी होगी, पढ़ा दी तो लोगों ने कहा मौलाना नमाज लंबी हो गई, फजर का वक्त खत्म हो गया। तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने एक्यूरेट टाइम बताया, वो मैं आपको अर्ज करता हूं, एक्यूरेट तो मुझे नहीं पता, अभी भी 2 मिनट 17 सेकंड बाकी है, आसमान देखकर बंदा बता दे कितना टाइम बाकी है, अभी भी 2 मिनट 17 सेकंड बाकी है, परेशान ना हो। अहमद रजा जब तक है तो आपको किसी मसले में फिक्र करने की जरूरत नहीं है, लेकिन वही अहमद रजा अल्लाह की बारगाह में कब्र के लिए क्या दुआ मांगते हैं, या इलाही गोरे तीरा की जब आए सख्त रात, उनके प्यारे मुंह की सुबह जा फिजा का साथ हो, अहला अहमद रजा के दामन में कोई नेकी नहीं है, इसको पता है कि कब्र की रात जो अंधेरी होगी, देयर विल बी डार्कनेस इन द ग्रेव, गोरे तीरा कबर अंधेरी होगी, जब कबर की सख्त रात आए, उनके प्यारे मुंह की सुबह जा फिजा का साथ हो। जिस तरह दुनिया में मैं उनका दीदार किया करता था, काश कबर में भी इसी तरह उनका दीदार होता रहे। फिर एक मकाम पर जो उनकी दुआ है उस पर मैं गुफ्तगू खत्म करता हूं, फिर इंशाल्लाह जिक्र होगा और सब मिलकर दुआ करेंगे। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने दुआ सिखाई है, आप फरमाते हैं, दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, उकबा में ना कुछ रंज दिखाना मौला, दुनिया में भी आफत से बचाना, उकबा में कोई रंज ना आए, कोई तकलीफ ना आए, आखिरत की तमाम मंजिलें आसान हो जाए। दुनिया में हर आफत से बचाना मौला, उकबा में ना कुछ रंज दिखाना मौला, बैठूं जो दरे पाके पैगंबर के हुजूर, ईमान पे उस वक्त हम सबको उठाना मौला। अल्लाह ताला ये दुआएं हम सब के हक में कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको सच्चा मुसलमान बार बार जो है शबे बरात में नसीब फरमाए, बार बार हम खूब अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगे। हो सकता है हमारी जिंदगी का आखिरी साल हो, अल्लाह ताला हमारी बख्शिश और मगफिरत फरमाए, हमारे वालिदैन की बख्शिश और मगफिरत फरमाए, और हम सब की जो नेक इरादे हैं अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाए। मैं ये चाहता हूं अपने बच्चों को आप जो है नमाजी बनाएं,
परहेजगार बनाए, एक बच्चे को आलिम दीन बनाए। बच्चा आलिम होगा तो ईसाई की आंखों में आंखें डाल सकेगा, ईसाई की कादियानी की आंखों में आंखें डाल सकेगा। वो कहेगा दुनिया भर के किसी पेस्टर किसी प्रीस्ट को बुला लो, मैं जवाब दूंगा। हमारे पास ऐसे लोग नहीं, तो आप उनको ऐसे बच्चों को तैयार करें ताकि हमारा ईमान महफूज रह सके। कोई ऐसा नहीं है कि जो कहे कि दुनिया भर के पॉप को वेटिकन सिटी को मैं चैलेंज करता हूं, आए मुकाबला करें, नहीं कर सकते हम। फदीजान गिरामी, हमें उसके लिए तैयारी करनी होगी। अल्लाह ताला हम सबको उसकी तौफीक अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़े, इंशाल्लाह जिक्र होगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह।